अरे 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 ये क्या जा रहा है ट्रक? रुक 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 रुक, अरे रुक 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 रुक। ओए जेसीबी भी तू भी किधर जा रहा है? रुक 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 रुक। ओह ये क्या है? अरे जेसीबी को यहाँ पार कर देते हैं। ओ यहाँ ऊंचाई पर क्या है? चलो देखते हैं इसको रगड़ के। वाओ इट्स क्या दिख रहा है? ग्रीन कलर का। वाओ येलो, ये रेड है, ये पिंक। नो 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 नो, ये पिंक नहीं है, ये कैसा येलो? वाओ तो ट्रेन है, चलो इसको लेके चलते हैं। अरे डोरेमन कितना सुंदर डांस कर रहा है। अरे मिट्टी में क्यों है? बाहर आजा बाहर। चलो ये क्या दिख रहा है? ट्रक। अरे डोरेमन को चलो निकाल के ट्रक पे रख देते हैं। चलो कितना अच्छा। वाओ तुक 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 तुक। चलो ट्रक पे आ जाओ डोरेमन। जंप कर गया। चलो कितना सुंदर लग रहा है। चलो आ गया, मुड़ जाओ मेरे तरफ, मुड़ जाओ बाहर तरफ मुड़ जाओ। ओए ये ट्रक तो फंस गया। चलो जेसीबी को लेके आते हैं। ओए ये लोग वाला जेसीबी आ गई। चलो डोरेमन को ठेल दो और धक्का दे दो। वाह ये तो ट्रक तो चली गई। ओके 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 ओके। अरे ये क्या ऊंचा सा दिख रहा है? चलो इसको खोदते हैं और जेसीबी से खोदते हैं इसको। ये पिंक कलर। वाह एलिफेंट कितना सुंदर। चलो बजा दो। चलो इसको रख देते हैं ट्रक पे। तो गाइस चैनल को लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर दो बच्चों, बहुत अच्छा वीडियो है और अच्छा लगेगा और आगे देखना और कितना मज़ा आएगा। तो चैनल को लाइक कर दो सब्सक्राइब। अरे ये क्या दिख रहा है? येलो कलर। ओके स्माइली बॉल कितना सुंदर है ये। चलो इसे ट्रक पर रख देते हैं। चलो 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 आगे देखते हैं क्या है। अरे ये क्या है? रेड है। ओह पिंक कलर। ओके नहीं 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 नो, ये तो येलो है कार। चलो इसे ट्रक पे रख देते हैं। ओ चलो अरे ये इतना ऊंचा क्या है? इसमें देखो। वाओ ए छोटी सी कार। चलो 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 इसको भी रख देते हैं ट्रक पे। आगे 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 चलो आगे आगे। और ये क्या है? वाओ पिंक पिंक, ये सब पिंक दिख रहा है। ओके ये क्या है? ओ ये तो एक छोटी सी कार है, मिनी कार है। चलो इसको भी ट्रक पे रख देते हैं। वाओ चलो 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 आगे लेके चलते हैं ट्रक को और कुछ मिलता है तो उसको करेंगे, इस पे रख देंगे। तो गाइस ये देखो ट्रक फुल हो गया है। चलो ट्रक को लेके चलो चलो और यहाँ पे पलट दो, सबको गिरा दो। वाह इतना सारा ट्रक में खिलौना है। चलो ट्रक को हटा देते हो और जेसीबी को ले आते हैं और सबको लाइन में सजाएंगे। वाह कितना अच्छा दिख रहा है। चलो जेसीबी लेके चलते हैं और सबको सजाते हैं लाइन में। वाह एलिफेंट, डोरेमन, कार, मिनी कार। चलो सब अच्छे हैं, बहुत अच्छे दिख रहे हैं। चलो चलो सबको सजा देते हैं। वाह अरे डंपर डंपर आ गया है, डंपर में बॉल रख दिया। चलो आगे। चलो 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 चलो।